हेलो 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 यूट्यूब मेंबर्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज बसंत पंचमी के दिन फाइनली भी पड़ गया था, तो आज फाइनली अभी रुक चुका है बारिश। तो अभी सारे फिर इकट्ठे हो चुके हैं छत पे सारे। तो फिर मना रहे सारे आज बसंत पंचमी का, पतंग उड़ा रहे हैं, बस मज़े ले रहे हैं। डीजे लगा रखा है, पूरा धूमधाम से मना रहे हैं। बस बढ़िया, मौसम भी बढ़िया हो रखा है पूरा। आप देख सकते हैं ये नज़ारा, मैं दिखाता हूँ आपको नज़ारा। एक बार नज़ारा देखिए कैसा है। ये देखिए आप लोग, ये नज़ारा देख सकते हैं। सारे पूरा झूम झूम के नाचे हुए हैं पूरा। इतने उड़ा ही नहीं है पतंग, अभी शुरुआत हो रही है क्योंकि अब बारिश हो रहा था ना, तो अभी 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 बारिश रुकी हुई है। अब शुरू हो रहा है, शुरू कर रहे हैं सारे पतंग उड़ाने के। बस